क्या आपको या आपके परिवार में किसी को सुनने में परेशानी हो रही है? बार-बार क्या पूछना पड़ता है? घबराइए नहीं। पहला कदम है एक सही और सटीक हियरिंग टेस्ट। अक्सर सुनने की समस्या का इलाज आसानी से संभव। डिजिटल हियरिंग एड या कॉक्लियर इम्प्लांट जैसे आधुनिक विकल्पों से आप फिर से साफ और बेहतर सुन सकते हैं। सुनने की तकलीफ को नजरअंदाज न करें। आज ही अपनी हियरिंग जांच बुक करें और अपनों के साथ हर पल फिर से जिए।